फ्रेंड्स, मेरा नाम अब्बास अली और आप देख रहे हो ब्लाइंड टेक अब्बास अली। तो मैं आज आपके लिए एक नया एप्लीकेशन लेकर आया हूँ, ठीक है। इसका नाम है माई नेम रिंगटोन, ठीक है। आप इसमें रिंगटोन अपने फ़ोन के लिए लगा सकते हैं, ठीक है। अपने कॉन्टैक्ट के लिए आप रिंगटोन लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसका मैं आपको इसका इंटरफेस पूरा दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए इसको ओपन कर देते हैं। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको ओपन करते हैं। तो इसका जो एक फ्यूचर है जो मुझे अच्छा लगा, उसको भी मैं आपको बताऊंगा कि वो क्या है, ठीक है। वो है आप अपने नाम का भी रिंगटोन इसमें बना सकते हैं, ठीक है। अपने नाम का, यानी अपने नाम को किस तरह रिंगटोन बना सकते हैं, तो मैं आज आपको बताऊंगा इसी एप्लीकेशन में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। Samsung Global Video Show. My name ringtone. माई नेम रिंगटोन, ठीक है, इसका नाम है। इसको ओपन करेंगे। My name ringtone. My ठीक है, name ringtone. ये ओपन हो गया। Let us get to know you and your math quiz. Mapping quiz percent. Map. Let house sign up. Mapping. No ये next है, mapping math quiz. Let us get house if math doc back. House if math doc back. Window. ठीक है। Mapping quiz. इसको क्लोज करूँ मैं। Math quiz. Let us get math quiz. Mapping. No previous default. इसका बटन, Mapping quiz percent. No previous default. तो Home चलिए with home. दोबारा Reset. इसे ओपन Reset कर app. देते हैं, ठीक Close है। all. Home screen page 2. Sam. My name ringtone. दोबारा मैं इसको ओपन My name करूँगा। ringtone. My name ringtone. Let us get to know you. House if myth. Sign up. Mapping. No next of mapping quiz percent 3 detected. Icon close. क्लोज My कर name देते हैं इसको। ringtone. रिंगटोन, ठीक है। रिंगटोन मेकर है ये, ठीक है। My name माई नेम, ringtone. ठीक है। Add choices icon. My name ringtone. Ringtone. Maker. Created. Ringtones. क्रिएटेड रिंगटोन्स, ठीक है। जो आपने पहले बनाया है उसमें इसमें आपका वही प्रोजेक्ट्स नज़र आ जाएगी जो आपने पहले बनाया है। अगर अगर आपने पहले नहीं बनाया है तो ये कुछ नज़र नहीं आ जाएगी यहाँ पर, ठीक है। Settings. यहाँ पर सेटिंग है Add. लास्ट में। Settings. तो सेटिंग में सबसे My पहले name हम ringtone. जाएंगे। Setting. Feedback and suggestion. फीडबैक है, ठीक है। Rate us. रेट कर सकते हैं यहाँ से, Share. शेयर भी कर सकते हैं। Privacy policy. ये इसका प्राइवेसी और पॉलिसी है, ठीक है। सॉरी। More apps. और इसका दूसरे एप्लीकेशन। Detected. Back. My name ringtone. Created. Settings. Created. Ringtones. क्रिएटेड में मैंने कोई रिंगटोन नहीं बनाया है, ठीक है। Ringtone. Maker. इसको भी हम नहीं देखेंगे, My name. इसको हम देखेंगे, ठीक है। My name ring. None. Background 8. 53%. 8. 53%. ये बैकग्राउंड है, ठीक है। Voice volume. Once. Voice repetition. Selected female. Voice repetition. Out of list. Selected female. 2 of 2 फीमेल, and ठीक है। not selected. Male 1 of 2. मेल भी आप कर सकते हैं, ठीक है। Voice out of list. English. इसका लैंग्वेज इंग्लिश है। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। Language. Add postfix. ऐड पोस्ट, Please pick up the phone. ठीक है। तो अगर आप अपने नाम का रिंगटोन बनाएंगे तो ये आपको इस Add तरह postfix. बोलेगा, Please ठीक pick है। up the phone. प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, ठीक है। Enter your name. यहाँ पर आप अपना नेम इंटर करें और ये रिंगटोन बन जाएगी, ठीक है। तो मैं अपना नाम यहाँ पर इंटर करूँगा, ठीक है। English US Cordichon. A. B. ये रहा, ठीक है। तो A. S. A. L. Backspace. Deleted L. Deleted. Spacebar. थर्ड से इसके बीच में L. I. Done. Keyboard hidden. 53%. Voice volume. 1. Voice. Select. Not selected. Voice. English. Language. Add please pick up. Boss. Add prefix. Hi. Add prefix. Hi. My name ringtone. Hi. Add prefix. एड प्रीफिक्स जब आप क्लिक करेंगे तो आपको इस Select तरह prefix. नज़र आ जाएगी, ठीक है। Miss 6 of 17. Sir 7 of 7. Miss
Mr. 5 of 17. मिस्टर Miss Sir 7 of 7. सर, ठीक है। Madam 8 of 17. मैडम तो यार Dear नहीं, 9 of 17. Prince 10 of 17. प्रिंस, ठीक है। Princess 11. अरे Doctor यार 12 of 17. डॉक्टर, Excuse me 13 of 7. एक्सक्यूज Prince मी, 10 of Print Doc Excuse Select और कुछ Excuse नहीं है, Doc ठीक है। Prince Dear Madam Sir Miss Mr. Hello. Hey 3 of 7. Hi 2 of 7. None 1 of Detected. None. Hi 2 of 17. हाई बेहतर है, ठीक है। तो हम ये My वाला name सेट ringtone. करेंगे। None. Background 8. Fit voice 1. Voice repetition. Selected. Not selected. Voice out of English. Language. Add postfix. Please pick up the phone. Abbas Ali and add prefix. Hi. My name ring. Detected. Icon back. ठीक है, तो हम इसे Add प्ले करेंगे, add, ठीक है। not select voice 1. Voice font 8. Background none. Back 100. 100. Speech rate 40. Speech pitch 47%. पिच और स्पीच रेट भी आप यहीं से चेंज कम और ज़्यादा कर सकते हैं, Play. ठीक है। Save. Play. प्ले करेंगे एक दफ़ा आपके लिए, Hi ठीक है। Abbas सॉरी, Ali. Please pick up the phone. ठीक है। Hi Abbas Ali. Please pick up the phone. तो इस तरह आपको नज़र आ जाएगी। Save. सेव पर आप जब क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर सेव हो जाएगी, ठीक है। आपके कांटेक्ट में लग जाएगी। जब कोई फ़ोन आ जाएगी तो ये Play. Hi Abbas Ali. Please pick up the phone. इस तरह बोलेगा, ठीक है। आप अपने नाम का भी बना सकते हैं, किसी और के नाम का भी बना सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो मैं कहता हूँ कि आप अपने नाम का बनाएं तो बेहतर है, ठीक है। तो इस तरह आप इसका बना सकते हैं, ठीक है। और ये जो हाई लिखा है ये आप चेंज भी 47. कर Play. सकते हैं, ठीक है। Hi Abbas Ali. Please pick up the phone. ठीक है, तो हम इसका 47%. लैंग्वेज भी आपको दिखाएंगे, ठीक है। इसमें कौन कौन सा लैंग्वेज अवेलेबल है या नहीं है, ठीक है। Speech तो 1. 1. Background चलिए, none. Background 8. 5. Voice 1. Voice selected. Not selected. Male 1 of 2. तो मेल करेंगे इसको एक दफ़ा, ठीक है। Not selected. Female. Select. 1. इसको 5. प्ले 8. Back. करेंगे, None. Back. 1. 1. Speech 47. Speech 47%. Play. प्ले करूँगा, Hi, Abbas Ali. Please pick up the phone. ठीक है। इसका मेल वाला है, ठीक है। लड़का है बेचारा, 1. Back. Back. 8. 5. Voice 1. Voice not selected. Voice out of English. क्लिक Pop-up करेंगे window. इसको। Japanese, Canadian, Chinese, French, German, यहाँ तो सारे लैंग्वेजेस, Italian. ठीक है। Checked. Checked. English. Japanese. Canadian. और Back out. ज़्यादा नहीं है, ठीक My है। name ringtone. Language. English. Voice. और वॉइस यही दोनों है, ठीक है। एक मेल है और एक फीमेल है, ठीक है। और कोई वॉइस नहीं है इसमें, ठीक है। अगर आप इसमें इसी तरह का रिंगटोन बनाना चाहते हैं तो आप इसी तरह बना सकते हैं, ठीक है। Select. Not selected. Female. 2 of 2. तो मैं कहता हूँ इसका फीमेल का जो वॉइस है ना वो बहुत अच्छा है, मेल वाले से थोड़ा सा डिफरेंट है, अच्छा है, ठीक है। तो Back out of list. ये देख My लिया name हमने। ringtone. Add choices. Ringtone. Maker. रिंग इसमें My जाएंगे, name ringtone. ये क्या है। Music. Add. Music not found. Add. Unified app icon. All round fast. Unleash the power. Music not found. ठीक है, ये इस तरह बोलता है तो क्या पता इसका मसला क्या है, मुझे भी पता नहीं है, ठीक है। तो मैं इसके बारे में यानी नहीं जानता हूँ, ठीक है। इसका मैंने ये फ्यूचर चेक नहीं किया है, ठीक है। ये बेकार है, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता मुझे भी, ठीक है। तो मुझे यही फ्यूचर अच्छा लगा जो आप अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं, ठीक है। ये बहुत अच्छा है, आप इसी तरह रिंगटोन अपने नाम का बना सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही था हमारे आज का वीडियो। My name. सब्सक्राइब करना मत भूलें, ठीक है। और वीडियो को लाइक करें, ठीक है। और Home बाय window. बाय। Home. Notific. As. Task blades are. As out of pager. Pop. Stop.